Rivers are not merely channels of water, they are lifelines of our civilization and the foundation of agriculture, ecology, and livelihoods, and a shared natural resource that must be governed by fairness, law, and mutual respect among states. इसी संदर्भ में मैं आपका ध्यान दिलवाता हूं कि स्टेट ऑफ पंजाब और स्टेट ऑफ बीकानेर में 1927 में सतलुज वाटर जो संबंध हुआ, एग्रीमेंट हुआ, ऑन पे राजस्थान को अधिकार दिया गया पानी यूज करने का ऑन पेमेंट ऑफ सीनोरेज. It was a contractual obligation for sharing of inter-territorial water. Then Rajasthan became the successor state of Bikaner and payment was coming. But after the reorganization in 1956 of the states, these payments were unilaterally discontinued to Punjab. Over 1 लाख करोड़ से भी ज़्यादा overdues इसके हो गए हैं. Interstate waters fall within domain of union and succession to the pre-constitution agreements, as well as consequences of state reorganization as responsibility of Government of India is paramount. Sir, basic international principle है कि river water जो है वो riparian law of water rights के अंतर्गत आता है. Riparian states of रावी, ब्यास और सतलुज पंजाब और हिमाचल ही हैं, और any non-riparian state can be given water only for consideration of revenue to the riparian state. उसके बाद 31 दिसंबर 1981 में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान को एलोकेशन कर दी गई यूनिलेटरली. पंजाब ने कभी भी ये एग्रीमेंट पंजाब असेंबली में रेटिफाई नहीं हुआ. इट वाज इम्पोज्ड ऑन पंजाब. इट शुड बी रिव्यूड दैट बिकॉज अभी पंजाब की ग्राउंड वाटर जो सिचुएशन है और जो वाटर डेप्लेशन है और जो पंजाब में वाटर कंटेमिनेशन है, 70% ऑफ दी पंजाब के रिवर का 70% पानी बाहर की स्टेट्स को जा रहा है. 19 MAF वाटर, टोटल 25 MAF है. लेकिन जब पंजाब में फार्मर एक्स्ट्रा एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं वाटर की, 14 लाख ट्यूबवेल, उस दिन ही मंत्री जी ने कहा ग्राउंड वाटर लेवल बहुत डाउन है और जो है भी वो भी आर्सेनिक और कंटेमिनेटेड है. तो मैनी ब्लॉक्स हैव बीन आइडेंटिफाइड इन रेड जोन and water having all the impurities. तो 11.25 MAF पानी राजस्थान को जाता है. वो कोई बात नहीं, लेकिन उसका मुआवजा जरूर मिलना चाहिए क्योंकि नो पेमेंट इज रिसीव्ड आफ्टर दी जो 1956 का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ, उसके बाद उसका रिव्यू होना चाहिए. और 1981 की जो एलोकेशन है